फेसबुक स्टोरी साउंड प्रॉब्लम। जैसे आप अपनी फेसबुक पर क्लिक करते हैं और यहाँ पे आप किसी की भी स्टोरी को देखते हैं तो उसमें सॉन्ग या कहें तो म्यूजिक की आवाज़ सुनाई आपको नहीं दे रही होगी। ये आप देख सकते हैं, मुझे भी ये प्रॉब्लम आ रही है। तो आज मैं आपको विद प्रूफ यहाँ पे प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताऊंगा, तो वीडियो को आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, पूरा देखना है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं, वीडियो बताते हैं। फर्स्ट आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर पर क्लिक करना है। ठीक है, प्ले स्टोर एप्लीकेशन होती है एंड्रॉइड के लिए, उस पर आप क्लिक करेंगे। अगर आप एक आईफोन यूज़र हैं तो आप ऐप स्टोर पे क्लिक करेंगे और वहाँ पे आपको सर्च करना है फेसबुक। चलिए हम सर्च कर लेते हैं फेसबुक, और यहाँ पे आपको देखने मिल जाएगा अपडेट। तो सिंपल से आपको अपनी फेसबुक को अपडेट कर लेना होगा। अगर यहाँ पे अपडेट शो नहीं हो रहा है तो सिंपल से आप बाहर निकल आइए। नेक्स्ट आपको अपनी फेसबुक पर प्रेस एंड होल्ड करके रखना है और यहाँ पे आपको दिख जाएगा एक आई बटन या फिर ऐप इन्फो करके सेटिंग दिख जाएगी, उस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे आपको दिख जाएगा फोर्स स्टॉप, इस पे आपको क्लिक करना है। फोर्स स्टॉप आपको कर देना है। ऊपर नीचे भी आप देख सकते हैं ऑप्शन मिल जाएगा। फिर आपको यहाँ पे दिखेगा स्टोरेज, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लियर कैच करना है, क्लियर डाटा मत कीजिए। ठीक है, और यहाँ से आप इस तरीके से बाहर आ जाइए। नेक्स्ट आपको अपना नोटिफिकेशन पैनल नीचे की तरफ करना है और यहाँ पे आपको देखने मिल जाएगा डू नॉट डिस्टर्ब। ठीक है, इस तरीके से DND मोड, इसे आपको यहाँ से बंद कर देना है। और यहाँ पे आपको देखने मिल जाएगा फ्लाइट मोड, इस पर आपको क्लिक करना है। थोड़ा आपको वेट करना है, फिर से आपको इस तरीके से क्लिक कर देना है। ठीक है, और यहाँ पे आपको फिर क्या करना है, पावर बटन आपको अपना फ़ोन का दबा के रखना है और यहाँ पे आप अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लीजिए। रीस्टार्ट करने से कोई भी डाटा डिलीट नहीं होता है, बल्कि आपका फ़ोन भी बहुत अच्छा स्मूथ चलने लगता है। ऐप की भी स्पीड अच्छी खासी हो जाती है और इंटरनेट भी अच्छे से काम करता है। फिर आपको अपने फ़ोन में यहाँ पे इस तरीके से वॉल्यूम अप बटन, जिससे आप आवाज़ बढ़ाते हैं, वो आपको दबाना है। और यहाँ पे सभी वॉल्यूम फुल करने के बाद अब आप अपनी फेसबुक पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप कोई भी यहाँ पे देखेंगे स्टोरी, तो यहाँ पे आप म्यूजिक आपको सुनाई देगा, ये आप देख सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से। तो इस तरीके से आप अपनी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। देखो आपको फिर भी प्रॉब्लम आ रही है तो फेसबुक के अंदर अभी के टाइम पे बहुत बड़ा ग्लिच चल रहा है, एरर चल रहा है, जो ऑटोमेटिक सही होगा, आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो फिलहाल हम इस वीडियो में लेते हैं विदा। जय हिंद।